हेलो गाइस, मेरा नाम है ऋषिकेश चौधरी। आप देख रहे हैं एनाटॉमिकल अन्ना। टुडेज वी आर गोइंग टू डिस्कसिंग अबाउट दी ट्रायंगल्स। ये है ट्रायंगल ऑफ ऑस्कुलेशन एंड अदर एक ट्रायंगल है, उसे बोलते हैं लंबर ट्रायंगल ऑफ पेटिट। तो फर्स्टली देखेंगे हम ट्रायंगल ऑफ ऑस्कुलेशन। तो होता क्या है बेसिकली, ये हमने बैक का व्यू लिया है ह्यूमन बॉडी का एंड ये आ गया हमारा स्कैपुला, ये आ गया हमारा ट्रेपेजियस मसल एंड ये हमारा आ गया लेटिसिमस डॉर्सी। ये जो बॉर्डर है ये लेटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपेजियस मसल, ये जो बॉर्डर है अपर बॉर्डर ऑफ लेटिसिमस डॉर्सी एंड ये जो बॉर्डर है मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला। इन तीनों को जो मिला के ये जो बनाता है, यहाँ पे कोई मसल नहीं है, ये खाली जगह है। यहाँ पे होता है ट्रायंगल ऑफ ऑस्कुलेशन। तो इसके हम कुछ क्लिनिकल एस्पेक्ट बताने वाले हैं। तो देखते हैं क्या क्या क्लिनिकल एस्पेक्ट्स जो है। तो देखते हैं यहाँ पे मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला और ये आएगा हमारा ट्रेपेजियस मसल यहाँ पे, और ये आई हमारी ऊपर की अपर बॉर्डर ऑफ लेटिसिमस डॉर्सी एंड यहाँ पे ये जो है यहाँ पे यह आ जाता है हमारा ऑस्कुलेशन ट्रायंगल। तो यहाँ पे बेसिकली एक फोटो भी लगवाया है मैंने, आप देख लीजिएगा। ये है ऑस्कुलेशन ट्रायंगल। ये मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला है एंड ये अपर बॉर्डर ऑफ लेटिसिमस डॉर्सी एंड ये जो है ये बॉर्डर ये ट्रेपेजियस मसल बनाता है। ये तीनों को मिला के बनाते हैं ऑस्कुलेशन ट्रायंगल। अब इसके कुछ क्लिनिकल एस्पेक्ट देखेंगे हम। क्लिनिकल एस्पेक्ट बेसिकली क्या होते हैं, जब एक्सरे इन्वेंट नहीं हुआ था तब क्या किया करते थे डॉक्टर्स, ये जो ऑस्कुलेशन ट्रायंगल है यहाँ पे इसके मतलब सीधे हम आगे की तरफ देखेंगे तो एक कार्डियक नॉच रहता है, स्टमच का एक पार्ट वो लाई करता है, वो अंदर की मतलब या बैक की तरफ वो झुका हुआ है, इसलिए वो इसोफेजियल ट्यूमर जो था वो अच्छे से पहचान लेते थे डॉक्टर्स। कुछ भी निगलने के लिए देते थे, वाटर या कुछ लिक्विड सब्सटेंस निगलने के लिए देते थे, और अच्छा साउंड आया मतलब जो नॉर्मल साउंड आता है वो आया तो समझ लेते थे कि सब ठीक है, एंड एबनॉर्मल साउंड आया तो इसोफेजियल ट्यूमर कहा जाता था। एंड इसोफेजियल ट्यूमर ही नहीं कहेंगे, अदर ही कुछ रीजंस हो गए, बट ये बताया मैंने। और जाके इसके आगे की तरफ हम देखेंगे तो हमारे लंग्स की पोजीशन, अपेक्स वाला लंग्स का पार्ट आ जाएगा एंड यहाँ से हम रेस्पिरेशन का साउंड भी डिटेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे लगा के हम यहाँ पे सांस लीजिए, छोड़िए, एक बार फिर छोड़िए, अच्छे से, बहुत अच्छे से आप कर सकते हैं। ये बहुत अच्छे से डिटेक्ट होता है रेस्पिरेशन का, इंस्पिरेशन एक्सपेलेशन का साउंड। एंड अदर टॉपिक पे आ जाते हैं। दूसरा टॉपिक स्टार्ट करने से पहले हम यहाँ पे लिख लेते हैं कौन कौन सी बॉर्डर्स आ जाती है। यहाँ पे जो अपर बॉर्डर आ जाती है, अपर बॉर्डर आ जाती है लेटिसिमस डॉर्सी की, एंड जो लेटरल बॉर्डर आ जाती है लेटरल बॉर्डर जो आ जाती है वो आ जाती है ट्रेपेजियस मसल की। एंड लास्ट वाली मीडियल बॉर्डर जो आ जाती है वो आ जाती है स्कैपुला की। ये होगी। अब दूसरा टॉपिक है हमारा लंबर ट्रायंगल ऑफ पेटिट्स। तो लंबर ट्रायंगल ऑफ पेटिट्स देखते हैं, यहाँ पे आ जाइए। ये हमारा लेटिसिमस डॉर्सी, इसका आ जाती है लेटरल बॉर्डर एंड यहाँ पे ये जो आता है एक्सटर्नल ऑब्लिक मसल, सीधा एब्डोमेन को ऐसा कवर करता है एक्सटर्नल ऑब्लिक मसल ऐसा, तो वो आ जाती है यहाँ पे उसकी लेटरल बॉर्डर, ये एक्सटर्नल ऑब्लिक मसल की। एंड यहाँ पे आ जाता है लंबर सॉरी इलियक क्रिस्ट आ जाती है। ओके, इलियक क्रिस्ट मैंने पिछले लेक्चर में बताया था L4। यहाँ पे ये जो दो इलियक क्रिस्ट ज्वाइन करेंगे हम, तो यहाँ पे जो वर्टिब्रा जो आ जाएगी वो आ जाएगी लंबर 4 वर्टिब्रा।
आप वो लेक्चर देख सकते हैं, बेसिक लेक्चर बताया मैंने, बेसिक लेक्चर में बताया एनाटॉमी के। एंड अब देखते हैं यहाँ पे ये तीनों मिला के लैटिसिमस डॉर्सी एंड एक्सटर्नल ऑब्लिक मसल इलेक्ट्रिस, ये तीनों मिला के बनाते हैं हमारा लंबर ट्रायंगल ऑफ पेटिस, सॉरी पेटिट्स, लंबर ट्रायंगल ऑफ पेटिट्स। प्लीज पिक्चर चेंज। हाँ ये देखिए इसके कुछ क्लिनिकल एस्पेक्ट्स जो, हाँ ये जो पिक्चर है 5 मंथ ओल्ड मेल की है। एंड यहाँ पे लंबर हर्निया का केस दिखाया है उन्होंने, ये है लंबर हर्निया, यहाँ पे होता है। तो बेसिकली हर्निया इसका मेन क्लिनिकल एस्पेक्ट है, हर्निया होना। एंड ये 6 ईयर ओल्ड फीमेल है, यहाँ भी इसे देखिए, यहाँ पे हर्निया का केस दिखाया है उन्होंने। मतलब यहाँ पे इमेज देख सकते हैं आप, उसका ट्रांसफर सेक्शन लिया है, क्या क्या होता है, मतलब कैसे हर्निया हो जाता है। एंड ये हो गए इसके कुछ क्लिनिकल फैक्ट्स। तो इसमें हमने क्या क्या देखा, इलेक्ट्रिस की अपर बॉर्डर ऑफ इलेक्ट्रिस, अपर बॉर्डर ऑफ इलेक्ट्रिस एंड एक्सटर्नल lateral border of external oblique muscle, lateral border of external oblique muscle एंड आ जाता है थर्ड वाला lateral border, lateral border of latissimus dorsi। प्लीज पिक्चर चेंज। यहाँ पे हम ऑस्कुलेशन ट्रायंगल बहुत करीब से दिखा रहे हैं। ये देखिए ये ट्रेपेजियस मसल, ये मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला एंड ये आया लैटिसिमस डॉर्सी। और यहाँ पे ये जो ट्रायंगल बना ये हमारा ट्रायंगल ऑफ ऑस्कुलेशन ट्रायंगल, दैट्स इट। तो ये यहाँ पे इसकी पीछे वाली जो रिब्स आती है वो आ जाती है 6th and 7th रिब, ठीक है। एंड 6th and 7th रिब आ जाती है, 6 इंटरकोस्टल मसल आ जाता है यहाँ पे। कोई मसल पूछेगा नहीं बट बता देता हूँ कि मसल पूछा किसी ने तो बताना है 6 इंटरकोस्टल मसल आ जाता है यहाँ पे इस एरिया में। तो हमने यहाँ पे देख लिया इसके क्लिनिकल एस्पेक्ट्स एंड ये दो ट्रायंगल और ऐसे रेस्पिरेशन, या आपने कभी देखा होगा डॉक्टर्स ऐसे पीछे से स्टेथो लगा के कौन सी सांस लेती है तो लेते हैं वो रेस्पिरेशन, इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन का साउंड लेते हैं वो। एंड बेसिकली मैंने एक आपको सोलो वाली भी चीज़ बता दी जब इन्वेंट नहीं हुआ था स्टेथो। तो ये सभी चीज़ें आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा एंड अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो मेरे चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू।